हेलो दोस्तों, हम लोग आज एक्रोमेट कंपनी के नए उत्पाद कॉफ्टेक सिरप का विश्लेषण करेंगे और ये जानेंगे कि यह उत्पाद कैसे हमको लाभ देता है। दोस्तों, मैं यहाँ ये बताना चाहूँगा कि कॉफ्टेक जो है ये पहला उत्पाद है एक्रोमेट कंपनी का जो कि शहद को बेस करके बनाया गया है। जनरली जो कफ सिरप मार्केट में उपलब्ध हैं वो सभी शक्कर को बेस करके बनाए जाते हैं, इसलिए वो दोनों प्रकार की सर्दी खांसी में काम नहीं करते हैं। गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों में काम नहीं करते हैं। जबकि कॉफ्टेक जो है यह शहद को बेस करके बनाया हुआ कफ सिरप है, इसलिए यह गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों प्रकार की खांसी पे काम करता है। यहाँ पर मैं आपको इसके जो इंग्रेडिएंट हैं उनके बारे में बताना चाहूँगा। यहाँ पर आप जैसे देख रहे हैं कि इसमें हम लोगों ने पुदीना सत्व डाला हुआ है, तुलसी डाला हुआ है, मधु डाला हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों प्रकार की खांसी पे असरकारक हैं। कॉफ्टेक को अगर हम सूखी खांसी में दे रहे हैं तो वहाँ पर इसे पीने के बाद कम से कम 15 मिनट तक पानी नहीं पीना चाहिए, और गीली खांसी में यदि कॉफ्टेक दिया जा रहा है तब इसे कुनकुने पानी के साथ देना चाहिए। यहाँ मैं एक बात और आपको बताना चाहूँगा, कॉफ्टेक 1 साल से ऊपर सभी को उपयोग किया जा सकता है और यह प्रेगनेंसी में भी पूरी तरह सेफ है। जहाँ तक हम कीमत की बात करेंगे तो इसकी कीमत बहुत इकोनॉमिकल है। ये 100 ml का बॉटल मात्र 70 रुपये का आता है। यह ऑनलाइन सभी प्लेटफॉर्म्स पे उपलब्ध है। आप चाहें तो इसे हेल्थ मग से बुला सकते हैं, 1mg से बुला सकते हैं, और चाहें तो फ्लिपकार्ट से भी बुला सकते हैं। धन्यवाद।